बदलाव भारतीयों को पसंद नहीं है। हम भारतीयों की ये आदत है कि हम पुराने तौर तरीकों तक ही सिमट कर रहना चाहते हैं और इसीलिए यह देखा गया है कि भारतीयों ने किसी भी नई तकनीक को अपनाने में बाकी दुनिया से ज्यादा समय लगाया है। हालांकि वर्ष 2014 के बाद से हमने ठीक इसके उलट होते देखा है। पारंपरिक नकद भुगतान से हटकर यूपीआई तकनीक को अपनाना हो या अति आधुनिक तकनीक वाले स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल करना हो, हर क्षेत्र में भारत के लोगों ने नई तकनीक को गले से लगाया है। ठीक इसी तरह भारत के लोगों ने पिछले कुछ वर्षों में पारंपरिक लाइट बल्ब को छोड़कर आधुनिक एलईडी बल्ब्स को अपनाया है। एलईडी बल्ब के इस्तेमाल से न सिर्फ लोगों को बेहतर उजाले में जीने का अवसर प्राप्त हुआ है, बल्कि बिजली खर्च में भी भारी कटौती देखने को मिली है। हालांकि देश में इस उजाला क्रांति के सपने को धरातल पर उतारना इतना भी आसान नहीं था और इस सपने को पूरा करने में सरकार ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। वर्ष 2014 में जब मोदी सरकार बनी तो गांव-गांव तक बिजली पहुंचाना केंद्र सरकार का एक प्रमुख एजेंडा था। इसके लिए सरकार ने कई योजनाएं शुरू की। इसी कड़ी में मोदी सरकार ने वर्ष 2015 में दुनिया की सबसे बड़ी एलईडी बल्ब वितरण योजना उजाला को लॉन्च किया। इस योजना को सफल बनाने का जिम्मा तत्कालीन विद्युत मंत्री पीयूष गोयल को सौंपा गया। काम इतना आसान नहीं था। बाजार में उस वक्त एक एलईडी बल्ब की कीमत 500 रुपए से ज्यादा थी और गरीब के लिए उसे खरीदना लगभग असंभव था। हालांकि पीयूष गोयल के नेतृत्व में सरकार ने हार नहीं मानी और सरकारी कंपनी EESL यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड के माध्यम से सरकार ने एलईडी बल्ब को लोगों को 75 से 100 रुपए के बीच की कीमत में उपलब्ध कराया। इसका ये नतीजा हुआ कि बाजार में मौजूद अन्य कंपनियों को एलईडी बल्ब के दाम कम करने पड़े, जिससे इस योजना को और बल मिला। इतनी बड़ी संख्या में एलईडी बल्ब वितरण से सरकार को 18,716 करोड़ रुपए की बचत हुई है और इतना ही नहीं, इस योजना से पर्यावरण की जो रक्षा हुई है वो अलग। इतनी बड़ी मात्रा में बिजली की बचत से कोयले से बनने वाली बिजली की मांग में कमी आई है, जिसके कारण प्राकृतिक संसाधनों की भी बचत हुई है। जैसा हमने आपको बताया कि उजाला योजना की सफलता का श्रेय केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल को ही जाता है। उन्होंने पिछली केंद्र सरकार में साल 2014 से 2017 तक बिजली, कोयला, नई और नवीनीकरण ऊर्जा विभाग में राज्य मंत्री का पदभार संभाला था। इसी दौरान उन्हें ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी, जिसे उन्होंने बखूबी निभाया। हालांकि यह एकमात्र मंत्रालय नहीं है जहां उन्होंने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया हो। इसके बाद वर्ष 2017 में उन्हें रेल मंत्रालय का महत्वपूर्ण पदभार सौंपा गया था और पिछले 2 वर्षों में जिस तरह से हमें रेल ट्रांसपोर्ट क्षेत्र में नए नए इनोवेशंस देखने को मिले हैं, वे वाकई प्रशंसनीय हैं। जिस तरह उन्होंने मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में देश के घर घर तक एलईडी पहुंचाने की चुनौती का सफलतापूर्वक सामना किया, ठीक उसी तरह अब वे रेलवे में भी एलईडी क्रांति लाने की तैयारी में है। दरअसल अब रेल मंत्रालय ने रेल कोच के अंदर रोशनी को बेहतर करने के लिए कदम उठाने शुरू कर दिए हैं, जिसके तहत रेल कोच के अंदर लगे साधारण बल्ब और CFL लाइट्स को एलईडी बल्ब से बदला जाएगा। इससे न सिर्फ यात्रियों को सहूलियत होगी, बल्कि बिजली की बचत से रेलवे को भी फायदा होगा। बता दें कि नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे जोन में पहले से ही कई स्टेशंस पर लाइट्स को एलईडी बल्ब से बदला जा चुका है। अब रेलवे अन्य क्षेत्रों में भी एलईडी बल्ब के इस्तेमाल को ही बढ़ावा देगा। पीयूष गोयल केंद्र सरकार के ऐसे इकलौते मंत्री हैं जो जिस भी मंत्रालय का पदभार संभालते हैं, उस मंत्रालय पर अपनी छाप छोड़ जाते हैं। उजाला और उदय योजना के माध्यम से देश में कोने कोने तक बिजली पहुंचाना हो या फिर रेल मंत्रालय का पदभार संभालते हुए रेलवे के आधुनिकीकरण की दिशा में कदम उठाने हो, हर बार उन्होंने अपनी नेतृत्व क्षमता का परिचय दिया है। अब उनसे उम्मीद है कि वो भविष्य में भी ऐसे ही अपने इनोवेटिव सोच के तहत जनता की भलाई के लिए जन लाभकारी कदम उठाते रहेंगे।